तो गाइस आवाज़ बताइए आप लोग कैसा है गाइस। बहुत ही लाउड है, सुनने में अच्छे की मतलब गाइस से करते हैं आवाज़। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम आए हुए हैं सलेंसर लगवाने एकरा खोबिक वाला। तो अपने बाइक जोन के पास आए हुए हैं, सुल्तानपुर में हैं। तो भाई अभी सेंसर मतलब खोल रहे हैं इसका, और सेंसर खोलते हैं, इसको निकाल के फिर उसके बाद फिर ऊपर लेकर चलते हैं गाड़ी। 1 hour later. तो गाइस सेंसर निकल गया। तो गाइस सेंसर खोलने में भाई को प्रॉब्लम हो रही है थोड़ा, क्योंकि काफ़ी टाइम लगा दिए इसी को खोलने में। तो निकाल रहे हैं, कुछ जुगाड़ करके निकाल लिए अभी। ये भी निकाल ले जल्दी से यार, उसके बाद सिलेंसर लगा कर देखते हैं आवाज़ कैसा आता है गाइस। क्योंकि बहुत वो हो रहा है अंदर से कि जल्दी से जल्दी निकाले, उसके बाद लगा कर चेक करें 5 minutes later. कैसा आवाज़ आएगा। तो गाइस ये है सिलेंसर, देखिए आप लोग। तो गाइस ये है फ्रेंड का था और उससे लिए हैं हम लोग, लगा कर अपने में चेक करेंगे। फिर उसके बाद जब अच्छा लगेगा तो इसको बाय करेंगे, मतलब ख़रीदेंगे, फिर अपने में अपना खुद का लेंगे। अभी लगा कर चेक करेंगे, मतलब आवाज़ आ रहा है। ये बाइंड पाइप है, इसमें एक छेद था, दूसरा हम करवाए सेंसर के लिए। तो इसका अलग से 100 रुपये लगा है अपना। तो ये दूसरा वाला पाइप है, ये इसमें लगेगा एक्रोफोबिक। ये स्प्रिंग भी लगेगा गाइस इसमें। अभी सेंसर वो सिलेंसर का मतलब वो जो नट लगा रहता है पाँवदान के पास, वो खोल रहे हैं भाई। खोलते हैं जल्दी से, फटाफट आवाज़ सुनाते हैं आप लोग को कैसा लग रहा है आवाज़। कमेंट करके बताना, अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट करना गाइस। ये सिलेंसर अपना बाहर आ गया गाइस। है होगा यार 10-15 होगा, इससे ज़्यादा नहीं। भाई बोल रहे थे 20 है, देख ज़्यादा नहीं है, मुझे लगा ज़्यादा वजन होगा। 15 होगा ना, 15 भी नहीं होगा, 15 केजी भी नहीं है, 10 केजी के आसपास। हाँ वही, ज़्यादा नहीं है भाई। बैंड पाइप मतलब लगा रहे हैं वो वाला। एंड में आपको बताएंगे प्राइस कितना, मतलब कितने का क्या पड़ा है, बैंड पाइप कितने का है। और ये तो ये वाला सिलेंसर एक्रोफोबिक वाला ये फ्रेंड का है। तो हमारा खाली हमें ख़रीदना पड़ा, खाली बैंड पाइप खरीदे हुए हैं, और फिटिंग का जो है चार्ज लगे वो है, और कुछ नहीं। क्योंकि अभी लगा कर देखते हैं, सही लगेगा तो उसके बाद दूसरा मतलब सिलेंसर। अभी तो यही ट्राई करेंगे कैसा लग रहा है कैसा नहीं। तो ये है अपना दोनों सेंसर, कैसी लग रही है देखो विदाउट सिलेंसर की। कुछ लेके आना, ये साफ कर दे। क्या हो गया, विदाउट सिलेंसर का चेक करते हैं, देखते हैं कितना मतलब आवाज़ आ रहा है। क्या हुआ, क्या हो गया भाई? अरे इसमें निकालो भैया, वो तो ठीक है। घुसोड़ो काम निकालो इसको इसमें से। 2,000 years later. गाइस से करते हैं आवाज़। बहुत तेज आवाज़ है यार, ऐसे तो बुलेट फेल हो गई है। उसके अंदर साइलेंसर लगाओ। आवाज़ सुनते हैं अभी सिलेंसर लगाने के बाद। तो स्टार्ट करो। गार्डन हो गया। चलिए अभी सेटअप करते हैं, फिर उसके बाद आपको फाइनल दिखाते हैं क्या सीन। मतलब आवाज़ तो सही है, अभी इसको फिट करते हैं भाई, क्योंकि अभी सही फिट नहीं हुआ है, बहुत ज़्यादा दूर था। तो
लगाते हैं पूरा, फिर करते हैं, फिर उसके बाद आपको दिखाते हैं, फिर से एक दफ़ा आवाज़ सुनाते हैं इसका। तो चलिए गाइस, मिलते हैं अभी थोड़ी देर बाद आपको। इस स्प्रिंग अभी लगा रहे हैं। What? 2,000 years later. तो गाइस हम लोग को मतलब सलेंसर लगाते लगाते शाम हो गई, तो रात हो गया, तो फिर रात के चक्कर में वीडियो शूट नहीं हो पाया। तो अभी घर पे आए हुए हैं, आपको आवाज़ सुनाते हैं फाइनल। अभी देख लिए, देखो कैसा लग रहा है। ये है, तो भाई लगा रहे हैं, चाबी स्टार्ट कर रहे हैं, देखते हैं आवाज़ इसका कैसा। तो विदाउट डीवी किलर है गाइस, डीवी किलर लगाए नहीं हुए हैं, एकरा खोबी के ये है। तो स्टार्ट करो भाई। तो स्टार्ट करते हैं गाइस, न्यूट्रल करने, न्यूट्रल हो जाए तो स्टार्ट। तो गाइस आवाज़ बताइए आप लोग कैसा है गाइस। बहुत ही लाउड है, सुनने में अच्छे की मतलब बहुत ज़्यादा लाउड है गाइस, बहुत ज़्यादा लाउड है। तो बंद करते हैं गाइस। तो इसके चक्कर में गाइस एवरेज भी अपना मतलब थोड़ा कम हो गया। पहले देता था 45 तक देता था, अभी 30-35 पे आ गया। और इसमें मीटर में दिखाते हैं आपको कितना एवरेज दिखाता है। 32 का दिखा रहा है, हाँ 32 का दिखा रहा है गाइस इसमें, ये है। तो सिलेंसर लगाने के बाद अपना दो मतलब माइनस पॉइंट लगा, मतलब थोड़ा प्रॉब्लम हुआ। सिलेंसर लगाए हुए हैं, उसके बाद ये सेंसर वाला तार मुझे लगता है कुछ ना छेड़छाड़ हुआ था, तो इसके चक्कर में इसमें आ गया चेक लाइट आ गया इंजन का। तो गाइस इसके चक्कर में दिक्कत हो रहा है। अभी जाएंगे, देखते हैं, सर्विस सेंटर जाते हैं, फिर इसको रिसेट करवाएंगे, क्या प्रॉब्लम है इसको देखते हैं, बताते हैं उनको कि ऐसी है क्या, मतलब करेंगे सही कि नहीं करेंगे, या सर्विस में करवाएंगे। तो जाते हैं गाइस, उसके बाद सर्विसिंग में ये सब ठीक करवाते हैं। तो गाइस वीडियो इसको यहीं पे एंड करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, थैंक यू।